अर्थात लैंग्वेज डेवलपमेंट के बारे में अध्ययन करेंगे। हम लोग बीएड करिकुलम का 4th पेपर जब पढ़ते हैं लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम, उस पेपर को पढ़ने का मकसद हमारे जीवन में भाषा की उपयोगिता, भाषा के विकास, उसके विकास की अवस्थाएं, सिद्धांत, उसके विभिन्न चरणों को समझना तथा विभिन्न अलग अलग पाठ्यक्रमों में भाषा के अध्ययन का क्या महत्व है इसको समझना होता है। इसी चरण में हम लोग भाषा के विकास का अध्ययन करते हैं। मानव के लिए जिस प्रकार भोजन, पानी, अपनी अन्य सभी आवश्यकताओं को संतुष्ट करना आवश्यक होता है, उसी प्रकार यदि देखा जाए तो जीवन में यदि व्यक्ति भाषा का विकास न कर पाए तो वह जीवन में आगे नहीं बढ़ पाता, अपनी चीज़ों को किसी को व्यक्त नहीं कर पाता। और यही शायद मुख्य अंतर पशु पक्षियों और इंसानों के बीच में होता है। इंसान अपनी बात को भाषा के रूप में व्यक्त कर पाते हैं, इसीलिए वे अपनी चीज़ों को दूसरे व्यक्ति को अच्छी प्रकार से समझ पाते हैं। इसीलिए हम कह सकते हैं कि समस्त प्राणियों में जितना विकास हुआ है उनमें से सबसे ज़्यादा विकासशील यदि कोई प्राणी है तो वो मनुष्य है। और विकास कर पाने का प्रमुख कारण ये भी रहा कि व्यक्ति ने अपनी भाषा का विकास किया। भाषा के द्वारा उसने जो कुछ भी सीखा उस चीज़ को उसने अपने सामने वालों तक पहुंचाया। इस प्रकार पूरी जो मानव प्रजाति थी उसने अलग अलग चीज़ों को दूसरों के द्वारा सीखी हुई चीज़ों को भी सीखा, एक्वायर किया और अपने ज्ञान को सुसमृद्ध किया, आगे बढ़ाया। और साथ ही साथ जब मनुष्य ने इन बातों को सीख लिया तब उसने अपने सहेजे हुए ज्ञान को पढ़ने के साथ साथ, बोलने के साथ साथ लिखना प्रारंभ किया। और जब इन चीज़ों को लिखना प्रारंभ किया तो उसने अपनी संस्कृति को सहेजा और अपनी संस्कृति को अपनी आने वाली पीढ़ियों के लिए लिखित रूप में संरक्षित किया। भाषा के विकास को पढ़ते समय एक बहुत अच्छी डेफिनेशन हमें याद आती है जो एडवर्ड सावेर के द्वारा दी है। एडवर्ड सावेर महोदय ने एक बहुत अच्छी परिभाषा के द्वारा भाषा विकास के महत्व को समझाने का प्रयास किया। भाषा विकास के महत्व को समझाते हुए एडवर्ड सावेर साहब यह बताते हैं, चलना स्वयं में एक मूल प्रवृत्ति न होकर एक कायिक क्रिया है। अर्थात जिस प्रकार हम लोग चलते हैं वो जो चलना है वो हमारी कोई मूल प्रवृत्ति या बेसिक इंस्टिंक्ट ना होकर हमारी एक कायिक क्रिया जो कि हमारे अंदर नैसर्गिक या स्वाभाविक रूप में, प्राकृतिक रूप में होती है। और इन नैसर्गिक और स्वाभाविक प्रतिक्रियाओं को हमें सीखने की आवश्यकता नहीं होती है। इसका अर्थ ये होता है कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा एफर्ट किए बिना भी प्राकृतिक रूप में चलना सीख लेता है। लेकिन बोलना नैसर्गिक प्रवृत्ति रहित, अर्जित एवं सांस्कृतिक व्यापार है। अर्थात बोलने के बारे में उन्होंने कहा है कि बोलना नैसर्गिक प्रवृत्ति रहित, अर्थात बोलने में किसी भी प्रकार की नैसर्गिक प्रवृत्ति या प्राकृतिक प्रवृत्ति नहीं है। व्यक्ति को बोलने के लिए एफर्ट करना पड़ता है। यह एक सुचारू विकास की प्रक्रिया के तहत होता है। दूसरी बात, अर्जित अर्थात एक्वायर्ड। बालक यदि किसी भाषा को बोलना या व्यक्त करना सीखना चाहता है तो उसे विलिंगफुल यानी कि अपनी इच्छा से किसी न किसी रूप में सीखना पड़ेगा, अर्थात अर्जित करना पड़ेगा।
बोलने की प्रक्रिया व्यक्ति के अंदर बिल्कुल स्पष्ट रूप में अगर वो चाहता है या भाषा को व्यक्त करना अगर वो स्पष्ट रूप में चाहता है तो किसी न किसी रूप में उसको इस प्रक्रिया को अर्जित करना होता है तथा साथ ही साथ यह एक सांस्कृतिक प्रक्रिया है। एडवर्ड सापेट ने जो समझाया है कि बोलना नैसर्गिक प्रवृत्ति रहित अर्जित सांस्कृतिक प्रक्रिया है, अर्थात जब हम इसका अर्जन कर लेते हैं तो हम संस्कृति दर संस्कृति इस चीज को आगे की ओर शिफ्ट करते चले जाते हैं, यानी कि हमारा जो एक्वायर्ड नॉलेज है, हमने जो कुछ सीखा है वो हम अपनी आने वाली पीढ़ियों तक पहुंचाते हैं और ये चीज सिर्फ एक अपने व्यक्ति के अंतर्गत न रहकर पूरे समाज और उनकी संस्कृति समुदाय तक फैलती है। इस प्रकार प्रत्येक समाज की अपनी एक संस्कृति है और उस संस्कृति को प्रदर्शित करने की उसकी एक अपनी भाषा है। भाषा के अंतर्गत बोलना और लिखना तथा इससे अपने विचारों को अभिव्यक्त करके बिल्कुल सही रूप में दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना सम्मिलित है और भाषा तभी अच्छी बन सकती है जब वो पूर्ण रूप से शुद्ध हो, अर्थात उसमें किसी प्रकार की उच्चारण व्याकरण से संबंधित अशुद्धियां न हो। जिस रूप में व्यक्ति कहना चाहता है वह उसी रूप में सामने वाले व्यक्ति तक पहुंचे तथा बोधगम्य हो। एडवर्ड सापेट की परिभाषा को समझने के बाद हम भाषा के विकास की आवश्यकता को समझने का प्रयास करेंगे। क्या आवश्यकता होती है भाषा के विकास को समझने की, या ये क्यों समझा जाए कि भाषा का विकास कैसे हुआ या इससे हमें क्या कोई फायदा होता है या नहीं। इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भाषा हमारे लिए अपने सुख दुख तथा विचारों को अभिव्यक्त करने का सबसे महत्वपूर्ण साधन है। यदि भाषा नहीं होगी तो हम इतने शुद्ध रूप में, अच्छे रूप में किसी भी तरह से किसी सामने वाले तक अपनी भावनाओं को नहीं पहुंचा पाएंगे। दूसरी बात, भाषा हमारी संस्कृति की और हमारी कला कौशलों की परिचय एवं प्रदर्शन करता है। यह एक महत्वपूर्ण तथ्य है जिसे नकारा नहीं जा सकता कि यदि हमने सिर्फ श्रवण कौशल को सीखा होता, यदि हमने भाषा के सिर्फ बोलने वाले रूप को सीखा होता, तो क्या हमारे ऋषियों मुनियों द्वारा जो अर्जित ज्ञान था उसे हम अपने तक पहुंचा पाते? क्या वो ज्ञान वही नहीं रह गया होता? भारत तो कहा जाता है कि ज्ञान का आविष्कारक है। सबसे पहले वेदों उपनिषदों से संबंधित ज्ञान, योग से संबंधित ज्ञान, विभिन्न दर्शन से संबंधित ज्ञान भारत में ही प्राधिकरण हुआ, जिसे
हमने आगे से आगे तक पहुंचाने का प्रयास किया। यदि ऐसा नहीं संभव हो पाता तो वो सांस्कृतिक रूप में सहेजा हुआ ज्ञान ना हम अपनी पीढ़ियों तक पहुंचा पाते, ना ही हम उसका आगे प्रचार और प्रसार कर पाते। यदि ज्ञान को लेखनबद्ध नहीं किया जा सकता, अर्थात ज्ञान के विकास की आवश्यकता इस रूप में भी है कि सिर्फ लिखित ज्ञान ही ऐसा रूप है जिसे हम आगे की संस्कृति तक पहुंचा पाते हैं। तो लिखित ज्ञान इसका एक अत्यंत महत्वपूर्ण साधन है। भाषा के विकास की आवश्यकता के संदर्भ में एक बात जो बहुत अधिक महत्वपूर्ण है यह भी कही जा सकती है कि भाषा का महत्व तभी तक स्थापित हो सकता है कि जब कही गई बात श्रोता तक उसी रूप में पहुंचे, और उसी रूप में पहुंचने के लिए वक्ता को अपनी अभिव्यक्ति पर जोर देना आवश्यक है। इसके लिए वक्ता की अपनी अभिव्यक्ति कुशलता बहुत अधिक महत्वपूर्ण होती है। अगर वक्ता या जो बोलने वाला व्यक्ति है उसके अंदर वाक् चातुर्य ना हो, उसकी वाणी में ओज ना हो, उसके अंदर अभिव्यक्ति की कुशलता ना हो, तो हो सकता है कि उसके विचार बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन श्रोता को प्रभावित कर पाए ये बिल्कुल भी संभव नहीं है। इन सभी बिंदुओं को देखते हुए हम इस बात को समझ सकते हैं कि किसी भी भाषा के लिए उसका विकास, उसकी बातों को आगे तक पहुंचाना, साथ ही साथ उसकी संस्कृति को सहेज कर रखना, लिखित रूप में उनको आगे के लिए संरक्षित करना तथा अपनी विकास को आगे की तरफ पहुंचाने के लिए तथा माधुर्य, वाक् चातुर्य तथा संक्षिप्त रूप में भावपूर्ण रूप से अपनी बातों को कह पाना, ये सभी चीजें भाषा के अंदर समाहित होना आवश्यक है। इसी के साथ हमने आज भाषा के विकास की आवश्यकताओं के बारे में अध्ययन